है, जैसे सीज़न चेंज हो रहा है तो आजकल देखने को मिल रहा है कि सूखी खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है और बलगम के साथ भी हो रही है। तो आपको कुछ नहीं करना, आप घर बैठे उसको ठीक कर सकते हो विद इन 7 डेज़ के अंदर। आपको क्या लेना है, गुड़ लेना है। सबके घर में इजीली गुड़ मिल जाता है। आपको 5 चम्मच गुड़ लेना है, थोड़ा सा पानी के अंदर उसको मेल्ट कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा आधा चम्मच काली मिर्च डालनी है, आधा चम्मच काला नमक डालना है। उसके बाद आधा चम्मच जो ग्रीन वाली इलायची होती है वो डालना, उसका पाउडर डालना है। और आधा चम्मच आपको अदरक डालना है, थोड़ी सी अजवाइन डालनी है। उसके बाद इसको अच्छे से पका के उसको सुबह, दोपहर में और शाम में तीनों टाइम इसका सेवन करना है। अगर किसी को COPD है, किसी को ब्रोंकियल अस्थमा है, किसी को ILD है, हर किसी में इसका इस्तेमाल आप घर बैठे कर सकते हैं।